एक दिन पिंटू सुबह उठा और बोला, माँ मैं स्कूल नहीं जाऊंगा। माँ ने पूछा, क्यों बेटा? पिंटू बोला, माँ आज मेरा जूता फट गया है, स्कूल जाऊंगा तो सब हंसेंगे। माँ बोली, तो ठीक है चलो तुम्हें नए जूते दिला देते हैं। पिंटू खुश होकर जूते की दुकान पर गया। दुकानदार ने पूछा, कौन से जूते चाहिए? पिंटू बोला, बस चमकदार और महंगे नहीं, आरामदायक जूते देना। दुकानदार जूते निकाल ही रहा था कि पिंटू फिर बोला, चमचमाते जूते मत देना। दुकानदार ने तिरछी नजर से देखा, लेकिन पिंटू बार बार कहता रहा, चमचमाते मत देना। तभी दुकानदार गुस्से में कुछ ऐसा बोल गया कि पिंटू दुकान से सीधे भाग गया। लेकिन उससे पहले अगर आप अपनी माँ से सच में प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में अपनी माँ के लिए रेड हार्ट भेजो, ताकि मुझे भी पता चले कि आप अपनी माँ से कितना प्यार करते हो। अब सुनो, दुकानदार बोला, जूते छोड़, तेरे लिए पॉलिश की पूरी फैक्ट्री लिख दूं क्या, नटखट।